जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जाते हैं, आज उन गाड़ियों का पापड़ बनेगा। आओ देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी की लगती है। यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले बड़े बड़े सेलिब्रिटी को तो हीरो मानते हो, लेकिन अपने पापा को कौन कौन रियल हीरो मानता है? वो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में यह वाली इमोजी टाइप करे। देखते हैं रियल हीरो पापा के कितने फैन हैं। और इसका तो सच में पापड़ बन गया है।